आज हमारे पास यहाँ पे ओप्पो का मोबाइल आया हुआ है रिपेयरिंग पे, जो कि मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे माइक की प्रॉब्लम है। अगर हम इस फ़ोन के अंदर स्पीकर ऑन करके अगर बात करते हैं तो हमारी आवाज़ सामने वाले को बिल्कुल भी नहीं जाती है, और अगर हम स्पीकर ऑफ कर देते हैं तो सामने वाले को आवाज़ जाती है। तो इसका मतलब है कि माइक हमारा सही है और आवाज़ भी जा रही है, और लेकिन स्पीकर हम ऑन कर देते हैं। जैसे कि हमने स्पीकर ऑन करके बात की तो अब हम सामने वाले को कोई मेरी आवाज़ नहीं सुनाई देगी। तो इसका मतलब है मेरा यहाँ पे स्पीकर माइक ओके है, स्पीकर भी ओके है। और इसमें प्रॉब्लम क्या है, तो एक हम आपको चीज़ बताना चाहते हैं। यहाँ पे मेरे पास दो मोबाइल अवेलेबल है। जैसे मैंने इसमें फ़ोन मिलाया और स्पीकर बंद करके बात की तो बात मेरी हो रही थी, और जैसे मैंने इसे चालू किया तो मेरी बात होना बंद हो गई थी। तो अब मैं आपको यहाँ से बताता हूँ कि आपको करना क्या है। एक मोबाइल के अंदर, यानी कि अगर टच वाला मोबाइल आपके पास है तो उसके अंदर आपको दो माइक लगे रहते हैं। सबसे पहले आपको ये समझ लेना है, और उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको कैसे समझाऊँ। सबसे पहले आपको नीचे की साइड दिखाता हूँ। एक यहाँ पे माइक लगा रहता है, जो कि एक यहाँ पे दिख रहा होगा। छोटी सी यहाँ पे एक हल्का सा आपको छेद नज़र आ रहा है, इसको आप एक बार साफ कर लेना। ये हमारा होता है पहला माइक। एक दूसरा माइक मैं आपको दिखाता हूँ, जो कि दूसरा माइक हमारा कहाँ लगा रहता है, ऊपर के साइड में, यहाँ पे देख सकते हैं। अब ये कैसे काम करता है मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि इस समय हमारी आवाज़ जा रही है सामने वाले को। जैसे कि अगर मैं इस फ़ोन में मिलाऊंगा तो मेरी आवाज़ जा रही है, और मैंने इसे जैसे ही ओपन किया, यहाँ पे देख सकते हैं ओपन कर दिया, अब हमारी आवाज़ इसमें जाना बंद हो गई। क्यों कि इसमें जो ये माइक नीचे वाला लगा रहता है गाइस, ये वाला माइक हो जाता है बंद। अब ये दूसरा जो माइक कैसे आ गया, अब मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे दूसरा माइक यहाँ पे लगा रहता है। अगर आपके पास मोबाइल है तो आप चेक कर लीजिए, यहाँ पे ऊपर वाले में एक छेद होगा, वहाँ पे माइक दूसरा लगा रहता है, जो कि जैसे हम स्पीकर ऑन करते हैं तो हमारा ये माइक ऊपर वाला जो है वो काम करना शुरू कर देता है गाइस। तो चलिए हम आपको एक बार समझाते हैं। अगर आपके पास ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो आपको क्या करना, पहले तो आपको यहाँ पे फ़ोन को बंद कर देना, बंद करके स्विच ऑफ करके, यानी कि चालू कर देना आपको मोबाइल। इसके बाद आपको कॉल लगानी है। बहुत सारी प्रॉब्लम होती हैं जो सॉल्व हो जाती हैं स्पीकर को बंद करके, यानी कि आप स्पीकर मोबाइल को बंद कर दें, और बंद करके आप मोबाइल को दोबारा से चालू करेंगे, और उसके बाद आप इसे चला पाएंगे। अब मैं आपको दूसरी चीज़ बताता हूँ कि अगर आपके पास वो भी प्रॉब्लम अगर नहीं ठीक होती, जैसे बंद कर दिया, चालू कर दिया, फिर भी नहीं अगर आपका माइक ठीक हो रहा है, तो आपको क्या करना है, दूसरा जो माइक है यहाँ पे आपको देखना है अच्छे से। यहाँ पे बहुत सारी मिट्टी भरी रहती है, तो इस मिट्टी को अच्छे से साफ़ कर देना, ब्रश लगा के अच्छे से साफ़ कर देना, क्योंकि माइक इतनी जल्दी ख़राब नहीं होता। ऊपर वाला, जो नीचे वाला तो एक बार को हो जाता है, जैसे कई बार जैक वगैरह चेंज कराते हैं तो ख़राब हो जाता है, लेकिन ऊपर वाला नहीं होता। तो अब आज से ये चीज़ समझ लीजिए कि दो माइक होते हैं गाइस। तो दो माइक में से एक माइक जब स्पीकर हम ओपन कर देते हैं, जैसे मैंने स्पीकर ओपन किया तो हमारा ये ऊपर वाला माइक चालू हो जाता है गाइस, ठीक है। तो हमारी आवाज़ जो है जाएगी भी और आएगी। अगर ऐसा आपके पास हो रहा है तो आप ये दोनों चीज़ें कर लीजिए, जैसे मैंने आपको बताया। अभी स्पीकर का ऊपर वाला माइक आप साफ़ करेंगे, नीचे वाला माइक साफ़ करेंगे। इसके बाद आप दोनों में फ़ोन मिला के देख लीजिए, बिल्कुल करेक्ट आएगा फ़ोन, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, और बात भी आपकी अच्छे से हो जाएगी। अब ये प्रॉब्लम थी गाइस। अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो जो मैंने बताया वो कर लीजिए, और अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मेरे में प्रॉब्लम आ रही थी, मैंने सॉल्व कर ली है। आप अपनी भी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं गाइस। अगर जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और वीडियो को लाइक कर देना।